हाय गाइस, खाना खाया हो? खाना खा लिया है, पानी पी लिया है। मेरा यहाँ पानी पी लिया है, खांसी आ रही है। खांसी आ रही है। खांसी आ रही है? और क्या आ रहा है? बुखार नहीं है? हाँ? जल्दी है? और कुछ बोलो। कल शाम को तुम कहाँ गई थी? गाँव। गाँव से इतना जल्दी आ गए? गाँव में कौन कौन है? हाँ? और? तो कौन कौन चलेगा गाँव? और? कोई नहीं जाएगा? तो वीडियो को क्या करना है? शॉर्ट करना है। बोलो अंकल से। और मम्मी को वीडियो को सपोर्ट करो। मम्मी को ना दुपट्टा छोड़ो। दोस्तों आज वो बीमार है इसीलिए नहीं बोल पा रही है। और तो सब बढ़िया है। क्यों? क्या बोल रहे हो?